दोस्तों मंडला से 50 किलोमीटर का छोटा सा सफर करके अगर आप यहाँ आते हो तो आपको ये नज़ारा देखने को मिलेगा। तो आज मैं अपने भाइयों और दोस्तों के साथ में मंडला से हीरा गढ़ी वाटरफॉल के लिए निकल जाता हूँ। ये सिवनी जिले के केदारपुर के पास पाटन गाँव पर लोकेटेड है। फिर रास्ते में आगे रुक कर कुछ खाने का जुगाड़ भी तो जरूरी है, वरना एनर्जी कैसी आएगी वाटरफॉल ट्रैक करने के लिए। और जब हम वहाँ पहुँचते हैं और जो नज़ारा हमने देखा ना गाइस, वो आपको बताने के लिए मैंने अपनी उड़न तस्वीर निकाली और भैया ने तो उस ड्रोन को हाथ से उड़ा दिया यार। यहाँ आने के लिए आपको 100 से ज्यादा सीढ़ी उतरनी पड़ेंगी। घनी झाड़ियों से जाके आपको जो नज़ारा देखने को मिलेगा वो किसी जन्नत से कम नहीं होगा। और जब हम वहाँ पहुँचे हमने वहाँ कुछ फोटोज ली और नेचर के साथ में ऐसा टाइम स्पेंड किया जिससे हमें बहुत सुकून मिला। मस्ती, दोस्ती और नेचर, यही असली वीकेंड थेरेपी है यार। तो दोस्तों ऐसे वीडियो और देखने के लिए आप मंडला ऑफिशियल को फॉलो कीजिए।